मैनेजमेंट में सबसे बड़ी गलती बाहर के लोगों को फार्म के अंदर आने देना है। फुटबाथ, फार्म के गेट पर चूना या डिसइंफेक्टेंट रखे ताकि जो भी अंदर आए पैर साफ करके आए। बर्ड्स की छटनी, अगर कोई बर्ड सुस्त दिखे या बीमार लगे उसे तुरंत बाकी बर्ड्स से अलग कर दें। डेड बर्ड्स, मरे हुए बर्ड्स को फार्म से दूर डालें ताकि बर्ड में होने वाले वायरल फार्म में ना आ सके। तीसरा, फीडिंग और वाटर, सही खुराक। क्लीन वाटर, पानी इतना साफ होना चाहिए कि आप खुद पी सकें। पानी के बर्तन ड्रिंकर्स रोज सुबह साफ करें। अगली जानकारी के लिए फॉलो करें। YouTube पर देख रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।